बर्तन बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट मारी आसुछि लू एथर तांडव रचिब लू भयंकर चेतावनी सतर्क सूचना मार्च देशवासी को सिझाइब लू 47 डिग्री पर्यंत पहुंची पारे तापमात्रा सेपटे 122 वर्षर रेकर्ड भांगिला फेब्रुआरी ताती सेपटे दाना बांधुछि आउ एक घूर्णिबलय होई पारे राज्य में प्रबल वर्षा लोकों को मिल आश्वस्ति। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल तेबे या कोई कोन रहिछि डिटेल्स इंफॉर्मेशन आज रो वीडियो रे जानिबा ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुचंती आपनकर संग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुवा ही वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे मार्च मास रे अनुभूत हेबा प्रचंड ग्रीष्म प्रभाव प्रथम सप्ताह राज्यर अनेक स्थान में दिन तापमात्रा 3 ରୁ 5 डिग्री जाए बढ़िया संभव रही है। मार्च मासरे स्वाभाविक अधिक ताती अनुभूत हो मार्च रु मे मास मध्य राज्य में दिन तापमात्रा स्वाभाविक अधिक रहिबार संभव रही है। तेज राज्य में चलित ग्रीष्म ऋतु में ग्रीष्म प्रभाव अधिकांश स्थान में 50% रु यथेष्ट अधिक रहिबार संभव रही है। तेज भारत में ए वर्ष आगुआ भीषण गरम अनुभूत हो मार्च रु ही लू आसी देशवासी को सिझाइब एपरी पूर्वानुमान करिछि पानीपाग विभाग। उत्तर भारत में ग्रीष्म दिन में उत्तर पूर्व तथा पश्चिम पूर्व दिगरे प्रचंड उष्म और शुष्क पवन बही थाए। एपरी पवन हेले याको लू बोली कहुए। लू साधारणतः मे और जून मासरे चली थाए हेले लू मार्च रु आरंभ होबाकू जाउछि। लू बहिबा बेले तापमात्रा 47 डिग्री पर्यंत बढ़ी पारे। राजस्थान बाडमेर जिले में सर्वाधिक लू चलिबार नजीर रही। पूर्वोत्तर भारतर पूर्व मध्य उत्तर पश्चिम भारतर किछि अंचल में सर्वाधिक तापमात्रा हेबा आशंका रही। रेकर्ड भांगिला फेब्रुआरी ताती चलित वर्ष फेब्रुआरी तापमात्रा गत 122 वर्षर रेकर्ड भांगी 1901 रु 2023 मध्य चलित वर्ष फेब्रुआरी सर्वोच्च दिन तापमात्रा रेकर्ड कर जाइछि। तेबे चलित वर्ष फेब्रुआरी सर्वाधिक दिन तापमात्रा 29.5 डिग्री रही। उत्तर और मध्य भारत में दिन तापमात्रा स्वाभाविक स्तर ठारू 1.73 डिग्री अधिक रही। चलित वर्ष फेब्रुआरी सर्वाधिक दिन तापमात्रा 29.5 डिग्री 2016 फेब्रुआरी सर्वाधिक दिन तापमात्रा थिला 29.48 डिग्री 2006 फेब्रुआरी सर्वाधिक दिन तापमात्रा 29.31 रही। 2017 फेब्रुआरी दिन तापमात्रा रही 29.24। 2009 फेब्रुआरी सर्वाधिक दिन तापमात्रा 29.23 रेकर्ड कर जाइथिला। चलित वर्ष उत्तर पश्चिम भारत में दिन सर्वाधिक तापमात्रा 24.86 डिग्री रेकर्ड होइथिया बेले 1960 फेब्रुआरी तापमात्रा 24.55 डिग्री पहुंची थिला। मध्य भारत पई सबठारु उत्तप्त फेब्रुआरी होइथिला। चलित वर्ष फेब्रुआरी मध्य भारतर सर्वाधिक तापमात्रा 31.92 रहिथिला। मध्य प्रदेश में भीषण गरम अनुभूत होइथिला। भोपाल में तापमात्रा 34.3 डिग्री पहुंची थिला। ओडिशार राजधानी भुवनेश्वर में 37 डिग्री पार करिछि। आ सेपटे दल में प्रबल वर्षा नहीं आकलन करिछि पानीपाग विभाग। आसंता 7 तारिख रु राज्य में होई पारे वर्षा लोकों को मिलिबा आश्वस्ति। वर्षा पर पुणी हेबो निया वर्षा।